फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट कोचिया के बारे में जानकारी दे रहा हूँ कि इसकी केयर कैसे करनी चाहिए। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मेरे गार्डन में कोचिया का प्लांट लगा हुआ है। देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, एक बॉलनुमा हो जाता है। और फ्रेंड्स, ये एक ऐसा प्लांट है जो कि मार्च अप्रैल से लेकर अक्टूबर नवंबर तक आपके गार्डन में रहता है। और फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इसको पानी जब भी दीजिए जब इसकी मिट्टी सूख जाए। 8 से 10 इंची के गमले में लगा सकते हैं। इसकी हाइट की अगर बात करें तो कम से कम 1.5 फुट जाती है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे अपने गार्डन में लगाएं और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक